बिंदु जी के बाद अगर चंद्रकांता जी जुड़ चुकी हो रोहिणी से तो वो तैयार रहेंगी। टिका कर हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। टिका कर हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। सदा दिन रात चलती है मशीनें कौन सी अंदर, उबलने की रगड़ने की किसने की आएगी। टिका कर हाथ, न गेहूं में न चावल में, न सब्जी में न दालों में, बदन में खून बनता है विधि क्या है बनाने की। टिका कर हाथ, लहू से मांस मज्जा से बनी हड्डियों के ढांचे पर, पलस्तर साफ चमड़ी का कला देखो सजाने की। टिका कर हाथ, प्रभु के कारखाने में नसों का जाल फैला है, करोड़ों नाड़ियां इसमें नहीं ताकत गिनाने की। जो बढ़िया माल बनता है इसी में खर्च होता है, मगर मलमूत्र को बाहर व्यवस्था है गिराने की। टिका कर हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने की। जो बढ़िया माल बनता है इसी में खर्च होता है, बढ़िया माल बनता है इसी में खर्च होता है, मगर मलमूत्र को बाहर है गिराने की। टिका कर हाथ, पथिक प्राणों के चलने से यहाँ सब काम होते हैं, प्रभु के हाथ में शक्ति है प्राणों को चलाने की। टिका कर हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। बहुत